अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं सियालकोट टेस्टी पे यूट्यूब चैनल। मैं हूं अब्दुल वहाब। दोस्तों आज बहुत ही एक डिफरेंट सी वीडियो है, डिफरेंट किस्म का आप लोगों को आज इस वीडियो में आप लोगों को फॉल्ट बताने वाला हूं मैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी और इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप लोग जो है हमारे चैनल सियालकोट टेस्टी पे को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजम प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को जो है सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों ये नो फ्रॉस्ट फ्रिज है एलजी की डिजिटल, यानी कि ये फ्रिज है, यानी कि इसके ऊपर डिस्प्ले है फ्रंट पर। इसका मसला ये था कि ये कुछ कुछ देर के बाद 2-2 4-4 मिनट के बाद जो है बीप करती थी। तो जब हम लोग यहाँ पर आए तो मैंने देखा कि ये काफ़ी ज़्यादा, यानी कि 5-5 मिनट के बाद काफ़ी ज़्यादा अननोइंग होता है कि फ्रिज बार बार बीप करती है। तो वो घर वाले जो है काफ़ी तंग थे इस चीज़ से। तो उन लोगों ने हमें कॉल की, तो हम लोग जब यहाँ पर आए तो मैंने देखा कि ये इस पर यानी कि कोई बंदा जो है पहले से ही यानी कि इसके दरवाजे की जो है सेटिंग करके गया हुआ था। वो देख सकते हैं आप, स्टील प्लेन लगी हुई है, उसने उसके डोर रबर चेंज की है। तो काफ़ी ज़्यादा यानी ट्रेस करने के बाद हमें जो फॉल्ट मिला, मैंने अंदर मोबाइल आकर देखा, मैंने देखा कि फ्रीज़र की लाइट जो है वो बंद नहीं थी हो रही। तो उसको बंद करने के लिए मैंने दोस्तों ये देखें, यहाँ पर जो है स्टील पटीन जो है वो लगी हुई है और उसका जो कब्ज़ा है वो थोड़ा सा आगे आ चुका है, यानी कि बिल्कुल बॉडी के साथ बैठा वो नहीं हुआ। और उस वजह से जो है यानी कि डोर स्विच जो है बिल्कुल प्रेस नहीं हो रहा था। डोर स्विच को लाजम जो है पूरा प्रेस होना चाहिए ताकि वो उसकी लाइट जो है बंद हो जाए। तो जब ये डोर स्विच प्रेस नहीं होता था तो कुछ देर के बाद, यानी कि 5 मिनट के बाद यहाँ पर जो है बीप होने लग जाती थी। ये स्मार्ट डिजिटल है, एलजी की फ्रिज है। तो ये कुछ देर के बाद यानी कि बीप करती थी बार बार। पहले जो है हम लोगों ने सोचा शायद ये वाटर डिस्पेंसर है इसका, असल में इसकी टैप भी जो है ख़राब हो चुकी है, शायद उसकी वजह से कर रही है। हमने उसको जो है बंद कर दिया, लेकिन बाद में फिर भी बीप नहीं रुकी। तो अब फिर जो है मेरा इस तरफ ध्यान गया तो मैंने देखा कि ये जो है यानी कि इस वजह से जो है कि दरवाज़ा आगे हो जाने की वजह से जो हो गया, हमारे जो डोर स्विच हैं वो सही तरीके से प्रेस नहीं हो रहे थे। उस वजह से यानी कि लाइट अंदर से बंद नहीं होती थी, तो वो जो है फ्रिज जो है बार बार बीप करती थी। अभी दोस्तों अभी वो उन्होंने स्टील पट्टी लगा चुके थे वो, तो अभी तो हम उसको कुछ कर नहीं सकते थे, दोबारा से वापस यानी कि दरवाजे को अपनी हालत पर ला नहीं सकते थे। इसलिए हमने जो ट्रिक इसके साथ लगाई वो देख सकते हैं आप। मैंने जो है एक छोटा सा इसमें सुराख करके होल करके मशीन के साथ दोस्तों मैंने इसमें छोटा सा यानी कि स्क्रू लगा दिया ताकि वो ज़्यादा फील भी ना हो। और देखिए दोस्तों ये यानी कि नीचे वाली फिर यानी कि फ्रिज है, इसकी लाइट जो है बिल्कुल बंद हो रही है। तो नीचे वाली यानी कि बिल्कुल ठीक थी, ऊपर वाली का मसला था। तो लेकिन नीचे वाली का भी मैं आपको वीडियो में आगे जाकर बताने वाला हूँ कि नीचे वाली के साथ क्या होने वाला है। ये देखिएगा दोस्तों, ये लाइट बंद हो गई है इसकी, यानी कि इसकी लाइट बिल्कुल जब मैंने यानी कि मोबाइल अंदर रखा लाइट बंद हो रही थी, लेकिन फिर भी जब करने के बाद जो है बीप नहीं जा रही थी। तो फिर मैंने दोस्तों जो बाद में जो फॉल्ट यानी कि ट्रेस किया, नीचे वाले का भी जो है मसला था। तो इस तरीके से दोस्तों ये छोटे छोटे फॉल्ट होते हैं जो कि आप लोगों को यानी कि फर्स्ट टाइम यानी कि ट्रेस करने पड़ते हैं। तो ये मैंने सोचा आप लोगों के साथ लाजम शेयर करना चाहिए। देखे दोस्तों, दरवाज़ा जब मैंने पकड़ के रखा तब लाइट बंद हो रही थी नीचे वाली, लेकिन ये देखे दोस्तों ये लाइट भी जो है ऑन रह रही है नीचे वाली, यानी कि नीचे वाले जो डोर ये फ्रिज की है वो भी लाइट जो है ऑन है। अब दोस्तों मैं इसको जो है स्क्रू आप लोगों को, ऊपर वाला तो मैं लगा चुका था पहले ही, अब इसको जो है मैं आप लोगों को स्क्रू लगा कर दिखा देता हूँ कि कैसे आप लोग इजीली जो है आसानी से छोटा सा स्क्रू लगा कर यानी कि डोर स्विच को जो है प्रेस करवा सकते हैं। जैसे ये देखे दोस्तों मैंने ऊपर स्क्रू लगाया है, टेप वगैरह भी मैं लगा सका, लेकिन टेप जो है वो इतनी पायदार नहीं थी। यहाँ पर मैंने एक यानी कि काले पेज के साथ छोटा सा यानी कि सुराख कर लिया पहले, बिल्कुल मामूली सा छोटा सा दोस्तों, बहुत ज़्यादा नहीं करना। जिस चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है क्योंकि इम्पोर्टेड फ्रिज होती हैं ये। तो ये तो फ्रिज आ गई ऑलरेडी यानी कि रिपेयर हो चुकी थी, इसलिए जो है ना हमने स्क्रू लगा दिया। अगर ये बिल्कुल फ्रेश यानी कि फ्रिज होती तो फिर ये हम ये ट्रिक ना आजमाते हैं, इसके अलावा हम कुछ और कर लेते। तो दोस्तों ये देखें, ये मैंने छोटा सा यानी कि इसमें भी स्क्रू लगा दिया है मशीन की मदद से, आप यानी कि मैनुअल स्क्रू ड्राइवर की मदद से भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये छोटी छोटी यानी कि ट्रिक्स ऐसी होती हैं कि जो अक्सर लोगों को पता नहीं होती। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो जो है पसंद आई होगी और इससे आप लोगों को एक चीज़ और एक लेसन जो है मिला होगा। तो इस तरह के मज़ीद वीडियोस देखने के लिए दोस्तों आप लोग जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको लोगों को जो है सबसे पहले मिलती रहे। ये देखें दोस्तों, अभी यानी कि बिल्कुल यानी कि ईजिली प्रेस हो रहा है। अभी मेरे ख्याल से ये डोर स्विच ज़्यादा जो है प्रेस हो चुका है। तो ये देखिएगा दोस्तों, बिल्कुल यानी कि अब परफेक्टली यानी कि ये प्रेस हो रहा है,
कोई मसला नहीं है इसमें, यानी कि इन दोनों में ही आप जो है बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। इसी तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे लाइक और शेयर का बटन ज़रूर दबाएँ। शुक्रिया, मिलता हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।